का टॉपिक न सिर्फ सिविल सर्विस के लिए अपितु डेली लाइफ के लिए भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आज हम यही मुद्दे को देखेंगे कि जो ये दवाई है इसके ऊपर बैन लगाया गया है, जिसको बोला जा रहा है ना कि बच्चों की कफ की सिरप बोला जाता है, जिसमें मैक्सिमम आप घरों में यूज इसको देखेंगे और डॉक्टर भी प्रिस्क्राइब करते हैं। पैरासीटामोल और कई दवाइयों का कॉम्बिनेशन होता है। इसमें आप देखेंगे ना कोल्ड ड्रिप करके है, तो ये दवाई है, इसकी वजह से काफी ज्यादा बच्चे इंडिया में मर रहे हैं और इसके ऊपर पहले भी कई सारे केस हुए हैं। तो क्या रीजन है, इसमें क्या इश्यू है जिसकी वजह से डेथ हो रही है और सरकार उसके ऊपर एक्शन ले रही है, तो क्या ये एक्शन इफेक्टिव है, इसमें और किस तरह की गुंजाइश है कि ताकि फ्यूचर में इस तरह का कोई भी इंसिडेंस न हो, और हेल्थ को लेकर क्या क्या मुद्दे उनके बारे में आज डिटेल में बात करेंगे। और ये वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको अगर आपका कोई रिलेटिव है, कोई देख रहा है तो जिसके घर में बच्चे हैं तो उसको बिल्कुल जरूर शेयर कीजिएगा। देखिए यहाँ पर क्या रहता है, ये दवाई है, आपने अपने घरों में भी बच्चों को देखा होगा या फिर आसपास में, इसको कोल्ड जब भी बच्चों को खांसी होती है ना कफ सिरप के रूप में दिया जाता है। ये अभी यूपी सरकार का भी है कि उसने भी बैन कर दिया, मैक्सिमम स्टेट ने इस दवाई को बैन कर दिया है। इसमें जो कंपोजिशन है ना, इसमें जो सबसे मेन खेल होता है ये रहता है, एक कंपोनेंट होता है, यानी जब दवाई बनती है तो उसमें कई सारी चीजें होती है। तो इसमें जो मिलाया जा रहा है ये है डाई इथाइल ग्लाइकोल। ये रहता है जो डाई इथाइल ग्लाइकोल है, इसको हेल्थ के लिए अच्छा नहीं माना जाता। ये सस्ता प्रोडक्ट होता है। ये किसकी जगह मिलाया जा रहा है वो हम आगे बात करेंगे। ये मिलाया जा रहा है, ये अगर आप इसका स्ट्रक्चर देखेंगे ना तो ये है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन बोलता है कि किसी भी ये सेफ्टी लिमिट होती है, अगर आप इसका यूज करें तो 0.1% से ज्यादा नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ज्यादा नुकसानदायक होता है। यहां पर क्या रहता है, यहां पर जो दवाई वाले रहते हैं ये क्या करते हैं, डाई इथाइल ग्लाइकोल का यूज करते हैं। यूज किसका करना चाहिए, प्रोपाइलिन ग्लाइकोल का यूज करना चाहिए, ये उसका फार्मूला है। अगर आप देखेंगे ना तो आपके अगर पेपर में पूछा जाएगा तो इसका फार्मूला C4H10O3, ये है आपका डाई इथाइल ग्लाइकोल का। और जो दूसरे वाला है इसका है प्रोपाइलिन ग्लाइकोल का है C3H8O2, ये इसका केमिकल फार्मूला है। इसमें क्या रहता है, पहले वाले में जो डाई इथाइल ग्लाइकोल है इसमें परसेंटेज ज्यादा बढ़ा देते क्योंकि ये सस्ता आता है, सेकंड वाला महंगा आता है। तो क्या करते हैं, अपने फायदे के चक्कर में कंपनियां पहले वाला जो कंपोनेंट है उसकी मात्रा बढ़ा देते हैं। 0.1% बोला है WHO ने। यहां हम क्या देख रहे हैं, जो रिसेंट केस है इसमें ये देख रहे हैं, जैसे कोल्ड ड्रिप सिरप है, इसमें क्या है, इस दवाई को देने की वजह से मध्य प्रदेश और इसके अलावा राजस्थान में अभी की घटना है, जिसको नहीं पता है तो आज भी पेपर में चर्चा में पिछले कई दिन से है, इसकी वजह से 20 बच्चों की डेथ हो गई। मां बाप ने सोचा बच्चे ठीक होंगे, यहां उनकी डेथ हो गई। यहां पर देखा गया जब इसके सैंपल जांच किए गए कंपनी के, तो ये देखा कि जहां पर ये दवाई बनती है, ये है ना प्रोडक्शन साइट, जहां पर दवाई का उत्पादन होता है, वहां पर इसकी मात्रा कितनी पाई गई, 48.6%। 48.6% कितना है, 0.1% से ज्यादा नहीं होने चाहिए। कितनी ज्यादा है, पैसे बचाने के चक्कर में क्या किया, इसका हम आगे बात करेंगे। इसका क्या क्या इंपैक्ट होता है, शरीर के किस किस ऑर्गन पर इंपैक्ट होता है, ये बात करेंगे आगे। इतना पाया गया। अगर भोपाल में जांच की गई तो भोपाल में 46.28%, बहुत ज्यादा है, एकदम बिल्कुल डैमेज कर देगा सिस्टम को, आदमी के सिस्टम को। और बच्चों का तो और ज्यादा नाजुक सिस्टम होता है, यानी उसकी किडनी, उसके जो उसका ब्रेन होता है, सब चीजों को एकदम बिल्कुल खराब कर देता है ये। इसके अलावा क्या रहता है, यहां पर हम देखेंगे कि जो दूसरी है ये है रिलाइफ सिरप है, इसमें क्या है 0.616% है, ये 6 टाइम ज्यादा पाया गया जो परमिशन दी जाती है। इसके अलावा जो अगला सिरप है इसमें भी ज्यादा पाया गया, यानी कई सारे सैंपल फेल करते जा रहे हैं। इससे पहले के अगर हम इंसिडेंस देखें तो कफ सिरप की वजह से कहां पर डेथ हुई, कफ सिरप देने की वजह से। इसमें है ये है नेचरकोर्ड है, इसमें क्या है, ये कैमरून में यहां पर डेथ हो गई थी बच्चों की, इसमें 28.6%
डाई इथाइल ग्लाइकोल ज्यादा पाया गया वहां कफ सिरप में। यहां पर है कोल्ड आउट है, ये WHO ने इसको इश्यू भी जारी किया था। गाम्बिया और इसके अलावा उज्बेकिस्तान में भी यहां पर भी इस तरह के इंसिडेंट्स देखे गए कि वहां कफ सिरप में काफी ज्यादा मात्रा में डाइल इथाइल ग्लाइकोल मिला हुआ है। और ये कौन सी थी? इंडियन मेड कफ सिरप थी। इसके अलावा अगर हम जम्मू कश्मीर में देखें 2020 में 12 बच्चों की डेथ हो गई थी, छोटे बच्चे थे। हरियाणा में अगर देखेंगे 1998 में इसकी वजह से 33 जो बच्चे हैं गुड़गांव में ये मर गए थे। यहां पर इनमें 17.5% डाई इथाइल ग्लाइकोल, यानी 1998 से लेकर आज तक हम देख रहे हैं बार बार सरकार क्या करती है, उस पर कार्रवाई करते फिर वही हो जाती है। तो इसके अलावा एक और कंपनी है काइस्टोन फार्मा, इसके ऊपर भी इंसिडेंट, इस तरह के इंसिडेंट्स के आरोप लगे। तो यहां पर भी ये भी सरकार ने, यहां क्या है, ये राजस्थान में है, ये दवाई बेच रही है, इस दवाई का नाम ये है। तो ये क्या करती है? राजस्थान में है। ये बच्चों में कमजोरी और डेथ की वजह से इस दवाई भी चर्चा में है। और ये सारे के सारे बच्चों को लेकर ही है दवाई, याद रखना। इंडिया में अगर हम दोनों का प्राइस में देखें, बोलते हैं ना प्राइस में कितना अंतर है, प्राइस में देखते हैं। डाइल इथाइल ग्लाइकोल है, इसकी कॉस्ट कितनी रहती है? इसकी है 65 से लेकर 110 पर किलोग्राम। अगर हम प्रोपाइलिन ग्लाइकोल, जो कि सेफ माना जाता है, ये माना जाता है ये यूज करना चाहिए, इसका अगर हम देखें तो अलग अलग साइट अलग अलग बताती है। इसका नॉर्मली है 998 से है। इसके अलावा अलग अलग साइट जैसे 120 से लेकर 375 भी। देखा जाए हेल्थ को लेकर इतना ज्यादा फर्क नहीं है। अगर इसका यूज करेंगे तो माँ बाप इतना भी पेमेंट कर देते हैं बच्चों के लिए, ऐसा नहीं है लाइफ सबसे ज्यादा जरूरी है। उसमें क्या हो रहा है, यहां पर खिलवाड़ किया जा रहा है। डाइल इथाइल ग्लाइकोल, इसको ये रहता है, ये बोला गया, ये वही बातें हैं कि काफी ज्यादा डेंजरस है। इससे क्या क्या इंपैक्ट पड़ता है आदमी के शरीर के ऊपर? यहां पर हम बच्चों की बात करें, यानी बच्चों के शरीर के ऊपर क्या क्या इंपैक्ट पड़ेगा। टॉक्सिसिटी की हम बात करें तो जो डाइल इथाइल ग्लाइकोल जो कफ सिरप में दी जा रही है, ये बहुत ज्यादा टॉक्सिक होता है। इंजेक्शन है, इसके इंजेक्शन से किडनी होती है, इसके अलावा लीवर है, न्यूरोलॉजिकल सिस्टम है, यानी कि ब्रेन है, ये डैमेज होते हैं, जिनकी वजह से डेथ तक हो जाती है। और डेथ के हम केस देख रहे हैं यहाँ पर। ये क्या है, ये सेफ माना जाता है, ये यूज ही नहीं कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि सस्ता महंगे के चक्कर में, प्रॉफिट कमाने के चक्कर में। क्या ये एथिकल है? अगर आप एथिक्स का पेपर होता है, जब ये पेपर 4 से भी लिंक होता है, जब एथिक्स की बात करते हैं तो एथिक्स में जहां पर हम मेडिकल एथिक्स की बात करते हैं, तो क्या ये मेडिकल एथिक्स है? यहां पर क्या ये चीजें? इसके अलावा सरकार ने जो डॉक्टर इसको प्रेस्क्राइब कर रहे थे उनके ऊपर भी कार्रवाई की है। दूसरा मेटाबॉलिज्म, इसको बोलते हैं चयापचय। यहां पर शरीर में क्या ये चीज पच जाती है या नहीं, यहां पर दिया है द बॉडी मेटाबॉलिज्म। ये क्या रहता है? ये टॉक्सिक कंपाउंड निकलते, यानी इसको जब इसको शरीर का जो अंदर का जो सिस्टम है बच्चों के शरीर का, जब उसको तोड़ता है तो टॉक्सिक चीजें निकलते, इसी वजह से नुकसान होता है। जबकि इसका जो मेटाबॉलिज्म वहां से लैक्टिक एसिड और पायरुविक एसिड जो प्रोड्यूस होते हैं, जो सेल है कोशिका के लिए ठीक रहते हैं, यानी शरीर के लिए वो ज्यादा नुकसानदायक नहीं होते, वो ठीक रहते हैं। इसके अलावा अगर हम ये बात करें तो ये कहां प्रयोग होता है? इसका ज्यादातर प्रयोग होता है सोलवेंट के रूप में, एंट्री फ्रीजिंग, ब्रेक फ्लूइड, पेंट, प्लास्टिक और रेजिन यहां पर यूज होता है। और इसका क्या होता है? इसका प्रिजर्वेटिव में यूज होता है सेकंड वाले का, जो कि ठीक रहता है। ये इंडस्ट्रियल यूज के लिए है। फार्मास्यूटिकल में अगर इसका यूज किया जाता है, गलत तरीके से यूज किया जा रहा है। जबकि ये क्या रहता है, जो सेकंड वाला है ये रहता है ओरल मेडिसिन में, फूड में, यहां पर इसका यूज किया जाता है। ये चीपर होता है, ये थोड़ा सा महंगा होता है। उस महंगे और सस्ते के चक्कर में ही पूरा का पूरा खराब कर देते हैं काम। इसके अलावा यहां पर इशू आते हैं, बार बार ये चीजें हो क्यों रही है? मिसयूज होता है। क्यों? क्योंकि अगर हम देखते हैं ना, दोनों में देखो यहां पर क्या लिखा है, दोनों में ये वाला आप स्लाइड देखेंगे तो यहां पर भी आप देखना, यहां पर ये लिखा है कि दोनों में क्या रहता है, डाइल इथाइल ग्लाइकोल और प्रोपाइलिन ग्लाइकोल बोथ आर कलरलेस। दोनों में कलर नहीं होता, लगभग एक देखने में ना कलरलेस होते हैं, रंगहीन होते हैं। ओडरलेस, कोई भी ओडरलेस यानी कोई स्मेल नहीं होती कि जिससे अलग अलग पहचाना जा सके। दे हैव क्रूशियल डिफरेंस,
ये दोनों एक जैसे दिखते हैं, स्मेल एक जैसी होती है, सिर्फ टॉक्सिसिटी और इनके मामले में इनमें अंतर होता है। तो ये पहचान पाना दोनों को मुश्किल हो जाता है एक दूसरे के बीच में, इसलिए जो ज्यादा खतरनाक है उसका प्रयोग किया जाता है, जिसको बोलते हैं डाइल इथाइल ग्लाइकोल और इथाइल ग्लाइकोल। ओपन यूज चीपर होता है। और इसके अलावा क्या रहता है, इनइफेक्टिव रेगुलेशन, जो रूल रेगुलेशन है उसका ज्यादा प्रभावी तरीके से जमीनी स्तर पर लागू नहीं किया जाता, नहीं लागू किया जाए तो इस तरह की घटनाएं हो ही नहीं। इसके अलावा जो है लेक ऑफ इन्फोर्समेंट, जो सेंट्रल है ड्रग स्टैंडर्ड कंट्रोल है ऑर्गेनाइजेशन है और स्टेट ड्रग्स कंट्रोलर है, इसको क्रिटिसाइज किया जाता है कि इसको ज्यादा पावर नहीं दी गई। इसका जो ऑफिस, जो इसका इंस्पेक्शन होता है इनफ्रीक्वेंट होता है, हर रोज इसका इंस्पेक्शन नहीं होता, ऐसा नहीं होता, कभी आ गए साल 6 महीने में एक बार ऊपर ऊपर का देख के चले गए, तो ये रहता है। इससे क्या रहेगा, इससे उनको मौका मिल जाता है कि जो नुकसानदायक है, सस्ते के चक्कर में नुकसानदायक यूज करने का। अगला रहता है कि क्या रहता है, गैप रहता है। इसमें क्या रहता है, गैप इन मैन्युफैक्चरिंग स्टैंडर्ड, जो मैन्युफैक्चरिंग स्टैंडर्ड है, जो दवाई की कंपनी है वो उसको अपडेट नहीं करती है, नहीं अपडेट करती है तो पुराने स्टैंडर्ड पर काम करती रहती है और वो अपनी साइड से लेकर बाकी जगह नहीं शो करती इन चीजों को। ये भी एक काफी बड़ा इश्यू रहता है। डिलेड एक्शन, अगर इस तरह का जो चीजें हो जाती है तो उस पर एक्शन धीरे धीरे होता, काफी लेट होता। हमने देखा ना 1998 में से हमने देखे केस, एक्शन अभी 2025 में, यानी कितने 27 साल हो गए लगातार किसी न किसी रूप में केस देख रहे हैं, अब भी केस देख रहे हैं, यानी कहीं ना कहीं फियरलेस है, यानी कि वहां डर का अभाव है। क्यों, पता है कि बाद में जो होगा देखा जाएगा, इंडिया में यही चल रहा है। गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट एक्शन है और इसका क्रिटिसिज्म है। ये क्या रहता है, मैंडेट दैट वार्निंग, गवर्नमेंट ने वार्निंग किया है और इसने लेबल लगाया कि कॉम्बिनेशन की जो कफ सिरप है इसमें क्या क्या चीजें यूज की जाए, इसके इन्होंने रिस्क बेस्ड इंस्पेक्शन के बात की है ड्रग मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के ऊपर। इसके अलावा है एम्फेसाइज स्ट्रिक्ट इन्फोर्समेंट ऑन मैन्युफैक्चरिंग स्टैंडर्ड, यानी कि जो जहां पर भी इस तरह की एक्टिविटी हो रही है, ये चीजें बन रही है, वहां पर क्या किया जाना चाहिए ना, सरकार को उस जो रूल रेगुलेशन है उसका सख्ती से पालन करवाना चाहिए। समय समय पर टाइम बाउंड रेंडमली वहां क्या होना चाहिए, विजिट होनी चाहिए, इंस्पेक्शन होना चाहिए, देखा जाए जहां पर भी इस तरह का वायलेशन हो तुरंत लाइसेंस कैंसिल करके सीधे जेल में डाल दिया जाए, यानी कि तुरंत सुनवाई होनी चाहिए, क्योंकि हेल्थ से खिलवाड़ काफी ज्यादा डेंजरस होता है। इसके अलावा क्या रहता है, इसके अलावा काफी ज्यादा ये डिमांड की जा रही है जो पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट है उनके द्वारा कि एक कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी बनाई जाए, इस तरह की पॉलिसी बनाई जाए ताकि ये इंसिडेंस है ये बार बार ना हो और उसमें उन स्टैंडर्ड का प्रॉपर तरीके से उसका फॉलोअप किया जाए, जिसको लेकर एक अलग से कानून भी बनाया जा सकता है, जिसमें अगर इस तरह की कोई कंप्लेंट होती है उसको टाइम बाउंड में उसको रिजोल्व किया जाए। और इसके अलावा एक और है पब्लिक अवेयरनेस। अगर आप भी कुछ इस तरह की चीजें खरीद रहे हैं या कुछ ऐसे देख रहे हैं तो उसके जो कंपोनेंट है ना उसमें देख लिया करें। हमने बताया नहीं, ये काफी ज्यादा डेंजरस होता है डाइल इथाइल ग्लाइकोल, तो देख लेना इसकी कितनी परसेंटेज मिलाई गई है, कितनी नहीं मिलाई गई है। आप खुद भी चेक कर सकते हैं। अगर आपके घर में कोई बच्चा है उसको दवाई दी जा रही है तो उसमें किस तरह के कंपोनेंट है, उनको नेट पर सर्च कर ले, AI का जमाना, तो आप सर्च करके उसमें देख सकते हैं क्या क्या है, कितनी मात्रा में, क्या WHO स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग है या नहीं है। अगर नहीं है तो उसकी कंप्लेंट कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। अगर सरकार को लग रहा है कि हाँ बिल्कुल ये उसके अकॉर्डिंग नहीं है तो फिर क्या करेगा, उस कंपनी पर कार्रवाई भी की जाएगी। आज के लिए इतना ही। इसमें PT मेन से काफी क्वेश्चन बन सकते हैं, ये क्या है, ऐसे कई बार क्वेश्चन भी पूछे गए हैं इस तरह के कंपोनेंट की, उसका कंपोनेंट क्या है, कंपोजिशन क्या है, और डे टू डे लाइफ के लिए भी अवेयरनेस के लिए जरूरी है। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट टॉपिक के साथ।